व्हाट्स अप फूडी लवर, कैसे हो आप लोग। आई होप गाइस आप लोग एकदम बढ़िया हो और आपकी ज़िंदगी एकदम बढ़िया चल रहा है। तो गाइस आप लोगों का स्वागत है हमारा और एक नया ब्लॉग पे। तो गाइस आज हम बेसिकली किधर पे आए हैं लिटरली नहीं बताऊंगा, आज आपको वीडियो देखना पड़ेगा, उसके बाद आपको पता चलेगा हम किधर पे आए हैं गाइस। हाँ तो गाइस वीडियो कंटिन्यू करते हैं, आप वीडियो को आगे देखते रहो। तो चलो गाइस लिटरली इतना धूप है कि ब्लॉग करना नामुमकिन हो रहा है गाइस। लिटरली देखो ये रहा, स्लिप नहीं हो रहा है। तो गाइस लिटरली इतना ज्यादा धूप है, मतलब क्या ही बोलूं गाइस, बहुत ज्यादा धूप है। तो गाइस इसी बात पे गाइस एक लाइक और शेयर तो बनता है गाइस, फटाफट से गाइस लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करो गाइस। तो गाइस आपके लिए हम इतना मेहनत करते हैं गाइस, प्लीज सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, सब कुछ करो गाइस। तो चलो गाइस वीडियो मिलता है, चलो। तो गाइस लिटरली हमको सब नहीं मिल रहा है, तो कहाँ पर है सब। हाँ गाइस लिटरली मालूम नहीं पड़ रहा है कि शॉप का अंकल बोला था कि पाजीर मोड़ के अंदर मिलेगा, बट शॉप तो नहीं दिख रहा है। फोन लगा, अंकल को फोन लगाते गाइस, उससे बात मिलते, चलो। কাকু তোমার নামটা কি? আমার নাম সৌমিত্র দে। দোকানটার নাম কি? দোকানের নাম তো দামোদর সেট আমরা দিয়েছি। মেনুতে কি কি পাওয়া যাচ্ছে আমাদের এখানে? ভাতের আইটেম সমস্ত রকম আছে, রুটির আইটেম আছে সমস্ত রকম, এছাড়াও ফাস্টফুড যা যা হয় আর কি। তো মোটামুটি সারাদিনে মানুষের যা যা খাবার খায় সাধারণ মানুষ, সমস্ত আইটেম এখানে পাওয়া যায় সকাল 7টা থেকে রাত্রি 11টা পর্যন্ত। দোকানটা কতদিন ওপেন হয়েছে? চালু হয়েছে গত 15ই আগস্ট। কারণ আমাদের দোকান যখন চালু করেছিলাম তখন আমরা ভাতের আইটেম যখন শুরু করেছিলাম 10 টাকা দিয়ে ভাত চালু করেছিলাম, সেটা এখনো আমরা মানে চালিয়ে নিয়ে যাচ্ছি আর কি, ঠিক আছে। তো একদম সাধারণ মানুষ যাদের পক্ষে খুব দামি খাবার খাওয়া কঠিন, তাদেরকে উদ্দেশ্য করেই আর কি, বা তাদের জন্যই এরকম ভাবে বিভিন্ন আইটেমের দামগুলো কমানো আছে। মানে অনেকেই দেখলাম যে এরকম 29টা 19টাকা বিরিয়ানি এমন করেছে আমাদের এখানে, কিন্তু অনেকে বন্ধ করে দিয়েছে যে চিকেনের দাম এরকম বাড়ছে, অনেকে বন্ধ করে দিয়েছে দেখছি যে। না আমাদের সেটা সম্ভব, আমাদের সেটা হবে না। তার কারণটা হচ্ছে যারা এই কাজগুলো করেছিল আর কি, তারা শুধুমাত্র বিরিয়ানির দোকানে ছিল, আমাদের সেটা নয়। আমাদের এখানে লস হলেও আমাদের অন্যান্য আইটেম থেকে সেই লসটা আমরা ঠিক পুষিয়ে নিতে পারবো আর কি, ঠিক আছে। এদিকে দেখছি যে স্পেশাল যে 4 সুপার কম্বো আছে, এটা কি, এটা কখন থেকে স্টার্ট হয়? কম্বোগুলো সন্ধ্যাবেলা থেকে চালু হয়। 4 রকম কম্বো আছে, একটা হচ্ছে 2 পিস পরোটা আছে আর 2 পিস চিলি চিকেন, এটা হচ্ছে তোমার 25 টাকায় পাওয়া যায়। তারপরে তোমার 2টো রুমালি আছে আর 2টো চিলি চিকেন, এটা পাওয়া যাবে 27 টাকায়। আবার আছে তোমার 29 টাকায় 2টো রুমালি আছে, হাফ প্লেট তড়কা আছে, আর আছে 44 টাকায় একটা ভেজ চাউমিন সঙ্গে 2 পিস চিলি চিকেন আর কি। দোকানের আইটেমের দাম প্রায় 60% ডাউন করা আছে। টাইমিংটা একটু বলে দাও। দোকান তো বললাম সকাল 7টা থেকে রাত্রি 11টা অবধি খোলা আছে, আর ফাস্ট ফুডের আইটেম গুলো পাওয়া যায় হচ্ছে সন্ধ্যের পর থেকে, আর বিরিয়ানিটা পাওয়া যায় দুপুর 1টার পর থেকে। তো গাইস ফাইনালি আমাদের পাস মে বিরিয়ানি পৌঁছ চুকা হ্যায়। তো গাইস লিটারলি উধার পে ইতনা জাদা ক্রাউড থা, আর গাইস ইতনা জাদা গর্মি পড় রহা হ্যায়, মতলব ক্যা হি বলু গাইস, সামার টাইম মে ব্লগ করনা বহুত হি দিক্কত হো রহা হ্যায়, ঠিক হ্যায়। মতলব ইতনা জাদা হট সামার ডে হ্যায় না, মতলব ক্যা হি বলু গাইস, আঁসু নিকল রহা হ্যায়, কিসে ইতনা জাদা পানি নিকল রহা হ্যায়, মতলব ক্যা হি বলু গাইস, লিটারলি ব্লগ করনা ইম্পসিবল হো রহা হ্যায়। তো গাইস এসা কোই বাত নাই, ইয়ে আমার হাত মে বিরিয়ানি আ চুকা হ্যায়, আব ইসকো হাম इसके अंदर डालेंगे, उसके बाद आपको दिखाएंगे बिरयानी कैसा है, राइस कैसा क्वालिटी है, आलू कैसा है, चिकन कैसा, सब कुछ दिखाएंगे। तो चलो गाइस देखते हैं। ये रहा गाइस हमारा बिरयानी 49 रुपीस मिल रहा है, ठीक है। ये रहा हमारा बिरयानी 49 रुपीस में, और उधर पे आपको 29 रुपीस में आलू बिरयानी मिलेगा, और 39 रुपीस में आपको अंडा बिरयानी मिलेगा, और 49 में हाफ चिकन बिरयानी मिलेगा, 199 रुपीस में आपको जो फुल चिकन बिरयानी वो मिलेगा, और लास्ट में क्या था मुझे मालूम नहीं है, तो मैं भूल चुका हूँ। मैं जब रीड करूँगा उसके बाद उधर पे आपको ऐसे प्राइस टैग ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो चलो बस पहले हम बिरयानी को ओपन करते हैं, ठीक है। तो चलो ये रहा, ये रहा हमारा बिरयानी, ये रहा, तो इसको हम उधर पे डालेंगे, ठीक है।
रहा हमारा बिरयानी, और इधर से आपको एक तरह मतलब सलाद का पैकेट मिलेगा, ये फ्री है, ये इसके लिए आपको एक्स्ट्रा कोई ऐसे पे नहीं करना पड़ेगा, ठीक है भाई, एकदम बिल्कुल ही फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप बोल सकते हो। तो गाइस आप दिखाओ गाइस, आलू इधर है, एक आलू, ठीक है, ये आलू ये रहा, बहुत ही छोटा आलू है, ठीक है, ये आलू है, और इधर में क्या है गाइस, ये चिकन है, चिकन का साइज बहुत ही छोटा है गाइस, लिटरली बहुत ही छोटा है चिकन गाइस। तो चलो गाइस कोई बात नहीं, और कुछ है, और कुछ नहीं है, और ये भी आलू है। तो गाइस ये रहा आज का क्वालिटी, आज का तो गाइस क्वांटिटी ऐसा है, और आलू ऐसा है, और चिकन का आपको दिखाई दिया कि बहुत ही छोटा पीस है। चलो गाइस कोई बात नहीं, ये आपको 49 मिलेगा, लिटरली मैं बहुत चीपेस्ट बिरयानी खाई हूँ, बट इसका क्वान्टिटी बहुत ही कम लग रहा है, और चिकन का भी साइज बहुत ही छोटा है, और आलू का चलेगा, आलू साइज ठीक ठाक है, और सब कुछ ठीक है। तो गाइस अब हम इसको आलू को ट्राई करेंगे कैसे सॉफ्ट रखे, तो देखते हैं गाइस। गाइस लिटरली आलू उतना भी सॉफ्ट नहीं है गाइस, मतलब जो हमारा 49 रुपीज जो आपका रॉयल बिरयानी मिला था उसका आलू क्या ही सॉफ्ट था, लेकिन बहुत सॉफ्ट था, इसका आलू सॉफ्ट नहीं है गाइस, बहुत हार्ड है गाइस, इधर पे तो इधर पे बहुत सॉफ्ट है, हार्ड है। तो गाइस आलू और ज़्यादा मेल्ट हो चुका था, बट और नहीं है, और इसके अंदर कोई मसाला भी नहीं है, मतलब इसके अंदर मसाला है ही नहीं, बोल सकता मसाला है ही नहीं है, और इसका आलू का मतलब मैं जैसे बोलूँगा नहीं, बहुत सॉफ्ट है, बहुत सॉफ्ट नहीं है गाइस इसके अंदर, मतलब और ज़्यादा मतलब कुक हो सकता है, बट नहीं हुआ है, हार्ड है, सिंपली आप बोल सकते हो आलू हार्ड है। तो चलो गाइस अब इस आलू को देखे थोड़ा राइस को टेस्ट करिए, ठीक है, फर्स्ट राइट गाइस। वैसे नमक कम लग रहा है, जो रोज वाटर ऐसे और जो चीज देता है ना उसका कुछ ड्रीज बंद लग रहा है, मतलब कुछ लग रहा है, कुछ है नहीं इसके अंदर है, कुछ अलग टेस्ट आ रहा है, मतलब हम जैसे बिरयानी टेस्ट करते हैं ना कुछ एक अलग टेस्ट होता है, बट इसके अंदर वो नहीं है, कुछ अलग ही टेस्ट आ रहा है। बस और एक बाइट देता हूँ, ये जो राइस है ना ये अच्छे से पका नहीं है, राइस बहुत हार्ड है, और ज़्यादा ये कुकिंग हो सकता है, बट नहीं हुआ है, और राइस कैसा लग रहा है, मतलब राइस के अंदर कोई टेस्ट ऐसा नहीं है, ऐसा फीका फीका लग रहा है, बिरयानी के अंदर कोई मसाला ऐसा अंदर नहीं गया है। तो गाइस आप चिकन को देखे ट्राई करते हैं, ठीक है, चिकन ले रहा, चिकन का तो चिकन, हाँ चिकन बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हुआ है, लिटरली चिकन बहुत अच्छा है, आप टेस्ट कर लेते गाइस एक बाइट, और गाइस ये जो बिरयानी है ना ऑयल बिरयानी बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही ड्राई बिरयानी, मतलब लिटरली गला अटक जा रहा है गाइस लिटरली। और एक बाइट लूंगा गाइस का, लिटरली राइस बहुत ज्यादा, मतलब मैं खा नहीं पा रहा हूँ, लिटरली खा नहीं पा रहा हूँ, बट चिकन बहुत बढ़िया, चिकन बहुत सॉफ्ट हुआ है, बट इसका राइस बहुत ही हार्ड है, और ज्यादा पक सकता है, नहीं पकाया, मतलब अलग लग रहा है, मतलब मैंने बहुत सारा बिरयानी तक खाया, बट लिटरली ऐसा बिरयानी मैं कभी नहीं खाया, ऐसा अलग टेस्ट आ रहा है, मतलब नमक भी कम लग रहा है, सब कुछ को डिसबैलेंस हो गया है, ऐसा बिरयानी मैंने कभी नहीं खाया, सारा टेस्ट आ रहा है, चलो कोई बात नहीं, 49 रुपीज मिल रहा है, और मैं आपको बोलूँगा आप ही जाके, आप जिधर भी देख रहे हैं, मैं आपको बोलूँगा आप जाके ट्राई कर सकते हो, मतलब एक्सपीरियंस के लिए, मतलब ऐसा बहुत टेस्टी है ऐसा नहीं है, जाके आप
आप जाके एक्सपीरियंस कर सकते हो कैसा है, आप बताना कमेंट में। जो भी देख रहे हो कमेंट जरूर बताना कि बिरयानी कैसा था, ठीक है। तो गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जाओ जाके एक्सपीरियंस करो, मतलब मैं ऐसा नहीं बोलूंगा बहुत अच्छी है, एक्सपीरियंस करो, ठीक है। तो गाइस मैं खा लेता हूं, उसके बाद आपसे मिलता हूं, चलो। तो गाइस हमारा खाना पीना सब कुछ कंप्लीट हो चुका है लिटरली, मतलब बिरयानी बहुत ही तगड़ा नहीं था, बहुत ही ख़राब भी नहीं था, मतलब एक मिडिल पॉइंट में बोल सकते हो। मतलब मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जाके मतलब एक्सपीरियंस कर सकते हो, मतलब बहुत ही तगड़ा टेस्ट ऐसा कुछ भी नहीं है, जाके ट्राई कर सकते हो, चलेगा, ठीक है। तो गाइस आपको उधर पर जाना है तो क्या करना पड़ेगा, लोकेशन। हाँ गाइस मैं बोल देता हूँ कि चकदा के अंदर उधर लेना, चकदा स्टेशन पर उतर के बाद उधर पर आपको सिंपली 6-7 मिनट का वॉक डिस्टेंस है, ठीक है। उसका नाम क्या था, पाजीर मोड़ जाके एकदम जो पाजीर मोड़ है इधर पे एक रास्ता, उधर पे एक रास्ता और सामने की ओर एक रास्ता, उस सामने की ओर रास्ता के अंदर एकदम बाजू वाले प्लेस पे ही है वो बिरयानी का शॉप है। तो गाइस जाके जरूर ट्राई करो, एक्सपीरियंस सबसे बहुत ही तगड़ा टेस्ट नहीं है, ठीक है। और हाँ गाइस हमारे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं कर रहे, 93% लोग सब्सक्राइब ना करके वीडियो देख रहे हैं, क्या कर रहे हो गाइस, और 3% लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं, और 93% लोग सब्सक्राइब ना करके देख रहे हैं, क्या कर रहे हो गाइस, ऐसा मत करो, सब्सक्राइब करो। और उसके बाद जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक करके ऑल कर लो, उससे क्या होगी हम जैसे हमारे चैनल के लिए कोई वीडियो अपलोड करें सबसे पहले बिना किसी बकचोदी के आपके पास पहुंच जाएगा। तो गाइस सब्सक्राइब करो यार, और उसके बाद जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक करके ऑल करो, और लाइक शेयर कमेंट और शेयर करो और दबा के फैला दो इस वीडियो को, ठीक है। तो गाइस एज यूजुअल हम मिलते हैं किसी और एक नए वीडियो लेवल के लिए, हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए और ऐसे खाते रहिए, तो जय हिंद, वंदे मातरम, बाय गाइस।